हेलो तो गाइस, स्वागत हो डेली क्रिप्टो पर। और आज हम आपको 12 जून का डेली कॉम्बो कार्ड खोलने का तरीका बताने लगे हैं। हैमस्टर कॉम्बोट का नया तरीका, नया डेली कॉम्बो कार्ड। अच्छा देखें, ये पहले आपने माइन में जाना। अच्छा, माइन में आ गए, फिर ना अपने मार्केट्स में नीचे आना। नीचे जाने दें प्रेडिक्शन मार्केट्स पे आपने दबाना। हाँ, और वो ऐड, ये पहला मिशन कंप्लीट हो गया अपना। अब ये दूसरा आपने जाना है लीगल में जाके लीग्स यूरोप ढूंढना। लीग्स यूरोप ढूंढना है, उस पर प्रेस करें और दूसरा मिशन हमारा हो गया कंप्लीट। हाँ, और तीसरा मिशन कंप्लीट करना है, स्पेशल में जाए और टॉप 10 ग्लोबल इज़ रैंक्ड, इधर प्रेस करना है। हमारे मिशन हो गए कंप्लीट। हाँ, और अब टेक द प्राइस। ओके, डेली साइफर कोड के लिए आप, अगर डेली साइफर कोड चाहिए तो आप मेरी वीडियो अकाउंट में आ जाएं।